अगर आपका बिजनेस लोन रिजेक्ट हो रहा है तो प्रॉब्लम आपका बिजनेस नहीं, आपका सिबिल रैंक है। बैंक्स आपको डायरेक्टली माना नहीं करते, लेकिन साइलेंटली रिजेक्ट कर देते हैं क्योंकि आपका एमएसएमई सिबिल रैंक वीक होता है। मोस्ट बिजनेस ओनर्स को पता ही नहीं होता, इंडिविजुअल सिबिल अलग होता है और कंपनी का सिबिल एमएसएमई रैंक अलग होता है, और वही डिसाइड करता है लोन मिलेगा या रिजेक्ट होगा। मैं पर्सनली मल्टीपल एमएसएमई केसेस हैंडल कर चुका हूं, जहां रैंक इंप्रूव करके लोन अप्रूवल्स माइल। अगर आपका बिजनेस लोन अटक रहा है, कमेंट रैंक मैं आपको पर्सनली गाइड करूंगा।